रिक्शा जा रही है बनारस, सीधे बनारस की तरफ, और सामने से दो लोग आ रही हैं। सामने से आ रही वेस्ट बंगाल की तरफ से, टैंकर हैं दोनों। म्यूजियम नंबर है वेस्ट बंगाल, शायद 4 को लोड है। ये रही एक और सामने 4 पुल वाली आ रही है, सामने से ये रही, सामने से 4 पुल। आज का मौसम कितना खूबसूरत है। अरे कितना नया न्यू मॉडल अशोक लेलैंड की 16 टायर है, और स्टीयरिंग, ड्राइवर सब आराम से। ये रोड सीधे बनारस चला गया, बनारस, सीधे बनारस। वो देखिए एक सामने से आ रही है खूबसूरत आई ट्रक, ये यहीं की है। हमारे पंजाब वाले भाई साहब आ रहे हैं 18 लेके मूछ वाली ट्रक, ट्रेलर, सॉरी ट्रेलर है ये, पंजाब वाले हैं बेचारे, बहुत दूर जाते हैं। ये एक और पंजाब वाले भाई साहब हैं। ये लोग चलते हैं, साथ चलते हैं। फॉर्चूनर वाले देख कितनी देरी है, जल्दी जल्दी बाजी है, जल्दबाजी है।